तो हेलो, राधे राधे, नमस्ते दोस्तों। तो क्या हाल है। फाइनली दो महीने वॉशिंग मशीन ख़राब होने के 2 महीने के बाद मैंने नया वॉशिंग मशीन ख़रीद लिया वेयरपुल का। और ये ना बहुत ही प्यारा है, जो मुझे बहुत पसंद आया। सबसे खास बात इसकी है ना, वो टब बड़ा सा, उसके अंदर वो जो डिटर्जेंट डालने वाला जो पार्ट है ना, वो मुझे बहुत ही पसंद है। एकदम ईजी, उसमें डिटर्जेंट डाल दो एंड देन उसको घुमा दो तो वो अपने आप ही डिटर्जेंट को घोल लेता है कपड़ों के साथ। ये इतना अच्छा मुझे मशीन लगा ना कि फाइनली मेरे सारे काम आसान होने वाले। इजीली मैं कपड़े वॉश करके रख सकती हूँ। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। जय हिंद।